कोटा की आनंदपुरा थाना पुलिस की स्पेशल टीम ने आज एक शातिर वाहन चोर को गिरफ्तार कर उसके कब्जे से एक ट्रक बरामद किया है। यह ट्रक 30 दिसंबर को आनंदपुरा चौराहे के पास से चोरी हुआ था। ट्रक चालक अतीक बेग की रिपोर्ट के बाद पुलिस ने संजय नगर निवासी असरार को धर दबोचा। साथ ही उसके साथ वारदात में शामिल एक बाल अपचारी को भी डिटेन किया है। पुलिस की पूछताछ में आरोपी ने जीप को चुराना कबूला है, जिसकी बरामदी के प्रयास किए जा रहे हैं।